कमर का दर्द आम जनमानस के लिए समस्या है। बहुत सारे लोग इसके लिए अलग अलग जगह पे भटकते रहते हैं, दवा खाते हैं, सर्जरी के लिए भी कराते हैं। और हमारा जो मेथड है ये भी आप सर्जरी से अगर बचना चाहते हैं या बहुत सारे केसेज में सर्जरी की आवश्यकता नहीं पड़ती है तो आप इस तरह की चिकित्सा जो हमारी कायरोप्रैक्टिक है, ऑस्टियोपैथी, स्पाइनल मैनिपुलेशन, फिजियोथेरेपी, मसल को स्ट्रेंथ कराना, उसको काम के लायक बनाना, ये करा सकते हैं। कमर के दर्द का हो, पैरों में झुनझुनी आती हो, सियाटिका, नस दब गई हो, वो सारे लोग इस चिकित्सा को अपना सकते हैं। और भी अन्य तरह की समस्याएं, हेडेक, माइग्रेन वाले भी इसको अपना सकते हैं, गर्दन वाले दर्द वाले भी